સુરતથી પોતાના વતન જવા માટે મુસાફરોની ભારે ભીડ ઉધના રેલ્વે સ્ટેશન પર માનવ મહેરામણ ઉમટી પડ્યો દોઢ કિલોમીટર લાંબી લાઇનો મુસાફરોની લાગી ખાસ યુપી અને બિહાર જવા માટે લાંબી લાઇનો લાગી રેલવે તરફથી બાર જેટલી એક્સ્ટ્રા ટ્રેનો પણ દોડાવવામાં આવી રહી છે એક્સ્ટ્રા ટ્રેનોની વધુ જરૂર હોય તેવું હાલ દેખાઈ રહ્યું છે સુરતથી યુપી બિહાર પોતાના વતન જવા મુસાફરોને એક સપના જેવું હાલ દેખાયું છે ખાસ પોલીસ ચુસ્ત બંદોબસ્ત વચ્ચે મુસાફરોની મુસાફરી ચાલી રહી છે और हम लोग यहाँ उधरा स्टेशन पर पड़े हैं काफ़ी ऑफिसर्स की टीम है की टीम और गुजरात और भी लोग हैं और हमारे मीडिया के साथी भी हैं जो कि लोगों को बता रहे हैं कि आप स्टेशन पे आए हैं लोग बहुत सारे यात्री आए हुए हैं त्यौहार में घर पे जाने के लिए और उनको अच्छे से अच्छे ढंग से हम लोग और आज कम से कम समय में यहाँ से भेज सके ये हम लोग ये हुए ज़्यादा से ज्यादा स्पेशल ट्रेन निकाले हुए हैं और कंटिन्यूस मॉनिटरिंग कर रहे हैं कि किसी को दिक्कत न हो और अगली ट्रेन में उनको बैठाते जाए आज के दिन में इतनी बड़ी भीड़ दिख रही है किस तरह का पूरा रेलवे प्रशासन की ओर से मैंने रेलवे प्रशासन हर लेवल पे मैनेजमेंट पे हुआ हमारा एक वार्थरूम खुला हुआ है हम लोग वहाँ पे ऑफिसर्स आए स्टाफ की टीम बैठी हुई है डिवीजन के लेवल पे है यहाँ पे सभी स्टाफ अपने कोई मेंटेनेंस के इम्प्रूव किया है कि उनको नॉर्मली आपको सौ गाड़ियाँ मेंटेन कर लेते आपको डेढ़ सौ गाड़ियाँ मेंटेन करनी पड़ रही दिन भर में मतलब हर गाड़ी का गा। और इसमें हर तरह से जुटे हुए जिस जान से जुटे हुए कि भाई कोई आर पी एपी टीम सहूलियत ले जाए टिकटिंग वाले से जुड़े हुए जिनको आसानी से टिकट दिए जा सके सहूलियत से ला सके और जनरली हम इस मुकाम पर पहुंच जा रहे हैं कि हम लोग खुशी खुशी जा रहे हैं मुझे उसमें खुशी मिल रही है हम लोगों को थैंक यू